सत श्री अकाल दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल गुरदासपुर मोटर। और आज हमने खोला है फार्चून का इंजन। टोयोटा जो नोवा की फार्चूनर है, टोयोटा की फार्चूनर, उसका इंजन हमने खोला हुआ है। इसका इंजन खोलने का रीज़न क्या था हम आपको बताते हैं। क्योंकि टोयोटा के इंजन बहुत कम खुलते हैं, इंजन बहुत अच्छे होते हैं, इनके बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। ये क्या हुआ, ये देखिए, ये इसका कंटेनर है जो कि चौक हो चुका है पूरी तरह से। बंद होने के कारण इंजन ऑयल की सप्लाई जब ऊपर नहीं आई तो इंजन में साउंड आना शुरू हो गया। ये साउंड आ गई, साउंड के कारण ये इसके बिगन जो हैं अंदर से सारे स्क्रैच आ गया, उसमें हमने खोल के रखे हुए हैं। उसके कारण हमें इसका इंजन खोलना पड़ा। और इसमें एक दिक्कत और आ गई थी, अभी मैं आपको इसके बिगन दिखाता हूँ। ये देखें आप, जो बिगन वायरिंग इसके होते हैं, इसमें स्क्रैच आने के कारण ये घूम चुके हैं, घिस चुके हैं अंदर से सारे ये। इसलिए हमने इस इंजन को खोला हुआ है। खोल के अब हम इसको रिपेयर करेंगे। रिपेयर करने के बाद ये इसके पिस्टन भी ठीक हैं, पिस्टन में कोई दिक्कत नहीं आई। और इसमें एक दिक्कत आई थी कि इसके जो पिस्टन थे, ये आप देख सकते हैं, ये इसके पिस्टन हैं सारे। और इसमें जो एक इसका पिस्टन था, रेस ज़्यादा होने के कारण उसके ऊपर यहाँ पर जो इंजन ऑयल पूरी तरह से भर चुका था। क्योंकि गाड़ी का कंप्रेशर जो है वो बैग चला गया था, बैग जाने के कारण ही ये सारा बिल्कुल चोक हो गया था। फिल्टर पिस्टन के ऊपर तेल आने के कारण इंजन घूमना भी बंद कर चुका था सारा कुछ। और इसमें आप देखेंगे खास चीज़ क्या होती है, ये देखिए, आमतौर में जो नोवा की दूसरी गाड़ी हैं उनमें ये पुश रॉड नहीं है। ये जो रॉड है, ये देखिए, ये वैक्यूम रॉड है। ये टाइमिंग के अंदर फिट होती है। दोनों दो रॉडें हैं इसमें। ये देखिए, ये इसकी गैलरी चलती है। ये इंजन ऑयल की सप्लाई जो है इसको बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करती है, प्रेशर को बना के रखती है सारा कुछ। और इसी के साथ जो टाइमिंग है उसको भी एडजस्टमेंट करके रखती है सारा, ये उसके हिसाब से चलती है। दूसरा ये देखें आप, ये इसका ऑयल कूलर है जो कि इंजन ऑयल को ठंडा करता है। मगर इसमें आप देखेंगे कि ज़्यादातर जो गाड़ियाँ दूसरी होती हैं उसमें दो पाइप होती हैं, जैसे इसमें एक ही पाइप है। और ये सर्कुलेशन कैसे करता है ये भी, इसके बारे में भी आज हम बात करते हैं। कि यहाँ से प्रेशर आता है इसके अंदर, प्रेशर आने के बाद ये देखिए इसके अंदर ये पाइपें लगी हैं, यहाँ से जो सीधा प्रेशर जो रिलीज़ करता है। और ये ऑयल वाली गैलरी है, ये यहाँ से इंजन आके गाड़ी के अंदर फ़िल्टर में आता है और फिर बाहर निकल जाता है। गाड़ी के अंदर पूरी इंजन में सप्लाई होता है, फ़िल्टर होके फिर सप्लाई होता है। जो इसके अंदर यहाँ से तेल जो चलता है उसको ये ठंडा करता है पानी के ज़रिए। पानी सर्कुलेशन घूमता है इसका, उसको ये ठंडा करता है सारा। और इसकी ये देखें, ये गरारी, ये तो दूसरी गाड़ी के भी ऐसे ही हैं। इसमें ये देखें अब तीन गरारी हैं, तीनों के फंक्शन अलग अलग हैं। ये टाइमिंग की गरारियाँ तीनों। ये मल्टी गरारी होती है जो टाइमिंग को एडजस्ट करती है। दूसरा ये इसका ऑयल पंप है जो सारी गाड़ी में इंजन ऑयल की सप्लाई को चलाता है। ये आप देखेंगे, ये इसका डीजल वाला पंप है। और ये इसका पावर स्टीयरिंग का पंप है जो कि गाड़ी में हाइड्रोलिक होता है, जो पावर स्टीयरिंग को चलाने में, ऑयल को रोटेशन करने में उसकी मदद करता है। और दूसरा ये देखिए, एक और इसमें पंप लगा है तीसरा, ये वैक्यूम पंप होता है इसका। ये ब्रेक को वैक्यूम देता है। और जो इसका हमारे गाड़ी का टर्बो होता है उसको भी ये पाइप के ज़रिए, यहाँ से वैक्यूम के ज़रिए ये चलता है। ये हमारा सारा इंजन जो है खुला हुआ है। अगर आप देख सकते हैं कि हमने ये इंजन सारा खोला है। खोलने का कारण इसका यही था कि इसके अंदर इंजन ऑयल का सर्कुलेशन जो रुक गया था, उसके बाद इसकी क्रैंक में आवाज़ आनी शुरू हो गई थी, इंजन ने घूमना कम कर दिया था, इंजन सीज की टाइप हो गया था। तो हमने इसको खोला है सारे इंजन को। बाकी पिछले के ठीक है, सिर्फ इसकी क्रैंक रिपेयर कराएंगे और बाकी हमारा ये इंजन ओके है, चल जाएगा। अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए।